मैंने बहुत यूट्यूब पर देखा है मेरे भाई, और आपको ना लोग को मुंदरे की ना डबल कीमत, बहुत ज़्यादा कीमत आपको बताने लगे हैं। आपको मेरे भाई मैं आपको जो मंडी के ओरिजिनल रेट हैं, जो महंगी है सस्ती है, जो भी सूरत हाल है मंडी की ना, और इस मंडी की मैं पूरी तफसील पूरी मालूमात इंशाल्लाह मेरे भाई मैं आपको बताऊंगा। भाई ये जानवर आपको मिल जाएंगे मेरे भाई, आपको कम अज़ कम मेरे भाई आपको 26-25 तक ये जानवर आपको आसानी से मिल जाएंगे। रब्ता करें, ऐसे मुनासिब जानवर बन जाएंगे मेरे भाई। आपको बताऊँ 24-25 तक ये भी जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर बन जाएंगे। आप इनके ऊपर तवज्जो देना, बात छोटे बड़े की भाईजान नहीं होती, बात तक नस्ल की होती है। आपके सामने और भाई से रेट लेते हैं और क्या इनकी डिमांड करते हैं मेरे भाई, आपके सामने चीज़ें हैं मेरे भाई, आप चेक करनी होगी। और माशाल्लाह आपको जितना भी जानवर चाहिए आपको उतना जानवर आपको मिलेगा, इंतहाई इंशाल्लाह मुनासिब मिलेंगे। भाई से रेट लेते हैं, क्या रेट लेता है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भैया आपके पास कितने जानवर हैं? 7 जानवर। क्या डिमांड कर रहे हैं? फैक्स बात कर रहे हैं, फाइनल है 22,000 के हिसाब से। और उम्र क्या है इनकी? मंडी महंगे सस्ती है? ये कहाँ पे लगी हुई है? नाड़ी फार्म की है। देखिए मेरे भाई आपके सामने है, और उम्र भी इन्हें भाई ने बता दी है, आपके सामने रेट भी दे दिया 22,000 के हिसाब से आपको जानवर। आप इनके ऊपर तवज्जो देना, बात छोटे बड़े की भाईजान नहीं होती, बात तक नस्ल की होती है। आपके सामने और भाई से रेट लेते हैं और क्या इनकी डिमांड करते हैं मेरे भाई, आपके सामने चीज़ें हैं मेरे भाई, आप चेक करनी होगी। और माशाल्लाह आपको जितना भी जानवर चाहिए आपको उतना जानवर आपको मिलेगा, इंतहाई इंशाल्लाह मुनासिब मिलेंगे। भाई से रेट लेते हैं, क्या रेट लेता है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान आपके पास कितने जानवर हैं? 7 जानवर। क्या डिमांड कर रहे हैं? फैक्स बात कर रहे हैं, फाइनल है 22,000 के हिसाब से। और उम्र क्या है इनकी? मंडी महंगे सस्ती है? ये कहाँ पे लगी हुई है? नाड़ी फार्म की है। देखिए मेरे भाई आपके सामने है, और उम्र भी इन्हें भाई ने बता दी है, आपके सामने रेट भी दे दिया 22,000 के हिसाब से आपको जानवर। 50,000 इनकी मालिक डिमांड कर रहे हैं मेरे भाई, ये 45,000 तक ये जोड़ी बन जाएगी। अस्सलाम वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त मैं ना आपको अहम मंडी में ना आपको मुंद्रा मंडी में आपको अहम मंडी मेरे भाई आपको दिखाने लगा हूँ मेरे भाई। आपने ये वीडियो इंशाल्लाह पूरी देखेंगे तो इंशाल्लाह आपका दिल भी खुश होगा, बहुत इस वीडियो में आपको फ़ायदा भी मिलेगा मेरे भाई। वीडियो आपने अंत तक देखनी होगी, रेट सुनने होंगे, कंप्लीट देखनी होगी। मैंने बहुत यूट्यूब पर देखा है मेरे भाई, और आपको ना लोग को मुंद्रे की ना डबल कीमत, बहुत ज़्यादा कीमत आपको बताने लगे हैं। आपको मेरे भाई मैं आपको जो मंडी के ओरिजिनल रेट हैं, जो महंगी है सस्ती है, जो भी सूरत हाल है मंडी की ना, और इस मंडी की मैं पूरी तफसील पूरी मालूमात इंशाल्लाह मेरे भाई मैं आपको बताऊंगा। और भाइयों से रेट पूछेंगे क्या डिमांड करते हैं। अगर एक कारोबार करना चाहते हैं, जब मुंद्रे आप 2024 की कुर्बानी के लिए ख़रीदना चाहते हैं, आप अभी ख़रीदें मेरे भाई, क्योंकि अभी आपको रेट बहुत मुनासिब इंशाल्लाह मिलेंगे। अभी वैसे भी रेट डाउन है, बाकी भाइयों से जब पूछेंगे तो तभी आपको पता चलेगा इनके वाक़या रेट डाउन है या ज़्यादा है, आपको पता चल जाएगा। अगर मेरे भाई आप लेट करते हैं, आप कहते हैं यार हम कुछ दिन के बाद खरीदेंगे, तो क्योंकि फिर जो लोग सीज़न लगा के ना कुर्बानी का, फिर वो यकदम निकलते हैं, फिर रेट इनका फ़र्क हो जाता है। ये अभी 2 महीने के भी दिखाऊंगा, 3 महीने के भी दिखाऊंगा, 4 महीने के दिखाऊंगा, महीने के भी दिखाऊंगा। हर जानवर का अपना रेट होगा, हर जानवर की अपनी खूबसूरती होगी। अगर ये जहाँ मंडी करना चाहते हैं, ये मंडी जो है ना आज इतवार का दिन है, नाड़ी फार्म की मंडी है। और बैक कैमरे से भी आपको दिखाऊंगा, अच्छे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत VIP जानवर यहाँ पे आप मंडी पे आए हुए हैं मेरे भाई। और अगर 2 चाहिए, 4 चाहिए, 5 चाहिए, ज़्यादा बेहतरी ये आप खुद आके चीज़ देखभाल के पसंद करके लेके जाएँ, उसमें ज़्यादा बेहतरी होती है मेरे भाई। क्योंकि लेना देना नसीब के बाद, जहाँ आपका दिल मुतमईन है आप वहाँ से खरीदें, लेकिन जब मेरे पास आएंगे इंशाल्लाह आपका दिल भी खुश होगा मेरे भाई। आपकी सोच से आपको ज़्यादा मुनासिब करा दूँगा। आपको मेरे भाई ये भी बताऊँ, जो रेट लोग बताते हैं ना, उससे मैं आपको कम अज़ कम 8-10 हज़ार आपको मुनासिब आपको सस्ता जामा करा के दूँगा मेरे भाई। क्योंकि ज़्यादा जानवर सेल कराते हो ना, उसकी वजह से 8-10 हज़ार अल्हम्दुलिल्लाह जानवर सस्ता मिल जाता है। ऊपर मेरा नंबर मौजूद है, ऊपर मेरा नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करें, आप मुनासिब खरीदारी करें, इंशाल्लाह आपको अच्छे जानवर मिलेंगे। लेकिन मेरे भाई डेरा गाजी खां की मंडी लगती है, वो भी बुध वाले दिन लगती है, जुमेरात वाले दिन वो भी डेरा गाजी खां की है, और जुम्मे वाले दिन भी मंडी लगता है। मतलब हर दिन यहाँ पे मंडी लग रही है। आप जब वहाँ से निकलें, आप रब्ता करके आए मेरे भाई, पैसे ना लेके ना, पैसे अकाउंट में रहने देना। जो भी खरीदारी करें मेरे पैसे से खरीदारी करें, पेमेंट बाद में मंगी, अकाउंट में मंगा लेंगे, ठीक है मेरे भाई। बैक कैमरा दिखाता हूँ भाइयों से, आपको रेट पूछ के भाइयों से पूछ के हम आपको बताएँगे। और ये देखिए मेरे भाई, एक भाई के पास ये लाट खड़ी है माशाल्लाह, छोटे मुंदरों की लाट है। आप नस्लें मेरे भाई आप खुद चेक करनी होगी, आप इनके ऊपर तवज्जो देना, बात छोटे बड़े की भाईजान नहीं होती, बात तक नस्ल की होती है। आपके सामने और भाई से रेट लेते हैं
और क्या इनके डिमांड करते हैं मेरे भाई, आपके सामने चीज़ें हैं मेरे भाई, आप चेक करनी होगी। और माशाल्लाह आपको जितना भी जानवर चाहिए आपको उतना जानवर आपको मिलेगा, इंतहाई इंशाल्लाह मुनासिब मिलेंगे। भाई से रेट लेते हैं, क्या रेट लेता है? अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान आपके पास कितने जानवर हैं? 7 जानवर। क्या डिमांड कर रहे हैं? फैक्स बात कर रहे हैं, फाइनल है 22,000 के हिसाब से। और उम्र क्या है इनकी? मंडी महंगे सस्ती है? ये कहाँ पे लगी हुई है? नाड़ी फार्म की है। देखिए मेरे भाई आपके सामने है, और उम्र भी इन्हें भाई ने बता दी है, आपके समराज पे दे दिया। 22,000 के हिसाब से आपको जानवर मिलेंगे। ये देख ले मेरे भाई, एक भाई के पास ये जोड़ी खड़ी है, आप ये जोड़ी भी देखें माशाल्लाह। आपको अच्छे जोड़े हैं, अच्छे जानवर मैं आपको दिखाऊंगा, VIP जानवर दिखाऊंगा माशाल्लाह। ये मंडी बहुत ही अच्छी मंडी रहती है मेरे भाई, और भी मंडी अच्छी है, लेकिन जिस मंडी पे जाते हो ना, मुझे हर मंडी अच्छी लगती है। मैं कहता हूँ ये सस्ती है, ये सस्ते है, एक दूसरे से ज़्यादा सस्ती है मंडियाँ। बाकी भाई से कीमत पूछने की क्या डिमांड करता है? भाई क्या डिमांड कर रहे हो इनकी? 75,000। फाइनल कहाँ बताएंगे? फाइनल बताओ, फाइनल ये ज़्यादा बता रहे हो। ये भैया ये आपको जोड़ी मिल जाएगी 50 तक मेरी जब भाई, आप ये जोड़ी मिल जाएगा। रब्ता करें इंशाल्लाह, अच्छा जोड़े आप अच्छे जामा खरीद सकते हैं यहाँ से। ये देखें मेरे भाई एक बहुत बड़ी लाट, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे मुंदरों की मैं लाट यहाँ आपको ये दिखा रहा हूँ। आप ये भी देखें माशाल्लाह, अच्छे न अच्छे जानवर यहाँ पे मौजूद हैं, बिल्कुल मुनासिब रेट पे मेरे भाई। रेट आप सुन रहे हैं इनके, क्या रेट आजकल मंडी के जा रहे हैं, इंतहाई मुनासिब, आपकी सोच से ज़्यादा मुनासिब है मेरे भाई। अगर आप कहते हैं यार हम 1 महीने के बाद देंगे, 15 दिन के बाद देंगे ना, फिर मेरे भाई आप कहते हैं यार यूसुफ भाई हमें आपने ये रेट बताया, अब ये रेट है। क्योंकि मेरे भाई आपको पता है फिर अभी जो रेट लगा रहा हूँ बाद में ये रेट नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको पता है अभी रेट बहुत मुनासिब आपको मिलने लगे। आपको भी बता रहा हूँ ये रेट अभी जो है डेरा गाजी की मंडी के हैं, चाहे इसी मंडी के हैं, आपके सामने ये लाट करिए। भाई से कीमत पूछेंगे क्या कीमत है, उम्र क्या है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भैया कितने जानवर आपके पास खड़े हैं? 14 जानवर है ये इस भाई के पास खड़े। इनकी एज क्या है, उम्र क्या है? 3 4 महीने वाले मुंद्रे इस भाई के पास खड़े हैं। 14 जानवर, एक कम 15 जानवर। और क्या डिमांड करें इनकी? फाइनल कहाँ बताएंगे? फाइनल बताओ, फाइनल मेरे भाई ये जानवर आपको मिल जाएंगे मेरे भाई, आपको कम अज़ कम मेरे भाई आपको 26-25 तक ये जानवर आपको आसानी से मिल जाएंगे। रब्ता करें, ऐसे मुनासिब जानवर आप ले सकते हैं। ये भी मेरे भाई आप जोड़ी देखें मेरे माशाल्लाह देखें। और मेरे भाई मैं आपको लाटे के हिसाब से भी दिखा रहा हूँ, 1-2 भी कार दिखा रहा हूँ मेरे भाई। जितना आपके पास गुंजाइश है ना, अपनी गुंजाइश के मुताबिक आप रखें, जितनी भी आपको जानवर चाहिए। ये भी जोड़ी देखें माशाल्लाह, ये भी जोड़ी माशाल्लाह अच्छी जोड़ी खड़ी है। ये भी जोड़ी चाहिए आप रब्ता करके आप ये भी जोड़ी ले सकते हैं। भाई से कीमत पूछेंगे क्या डिमांड करते हैं? भाई क्या डिमांड करें इनकी? 60,000 है। फाइनल कहाँ बताएंगे? 50,000 फाइनल 50,000 इनकी मालिक डिमांड कर रहे हैं मेरे भाई। ये 45,000 तक ये जोड़ी बन जाएगी मेरे भाई। और ये देखें मेरे भाई आपको मुख्तलिफ आपको लाटा आपको दिखा रहा हूँ। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत मेरे भाई आपको अच्छे जानवर आपको ये दिखा रहा हूँ। आप देखें इसमें लाखे में भी आ रहे हैं मेरे भाई, आपको कजले में भी आपको दिखा रहा हूँ, और कक्के भी आपको दिखा रहा हूँ। अब चीज़ें मेरे भाई आप चेक करनी होगी। उम्र आप इनकी भाई से पूछेंगे उम्र इनकी कितनी है और तादाद में कितने, पूरी तफसील मेरे भाई आपको वीडियो में बताने लगा हूँ मेरे भाई। रब्ता करें इंशाल्लाह, पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है ना आपको, और आपको यूसुफ भाई आपको इंशाल्लाह मुनासिब जानवर आपको लेके देगा। क्योंकि आप इतना दूर से आते हैं, कम अज़ कम आपको 8-10 हज़ार आपसे शहर से जानवर कम अज़ कम सस्ता मिलना चाहिए। और इंशाल्लाह सस्ता जानवर लेना चाहते हैं इंशाल्लाह 200 रुपये जो मैं आपसे इनाम लूँगा ना, आपको इंशाल्लाह 10,000 का आपको फ़ायदा भी, 8,000 का फ़ायदा भी इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से दूँगा मेरे भाई। और इंशाल्लाह भाई सारा पूछते हैं इनके क्या डिमांड करते हैं, ये क्या डिमांड कर रहे हैं इनके? बताओ इनके क्या डिमांड कर रहे हैं? फाइनल बताओ, जितने के देने हो वो बात करो। उम्र क्या है इनकी? उम्र क्या है इनकी? 4.5 महीने के हैं। तादाद में कितनी है? टोटल कितनी जानवर हैं? 9 जानवर। और इस भाई के पास खड़े हैं। देखो गाँव के लोग कहते हैं सोच के बताते हैं, उनको इतना पता नहीं होता मेरे भाई। आपको ये जानवर इंतहाई मुनासिब मिलेंगे। ये भी मेरे भाई आपको मिल जाएंगे, अच्छे रेट पे आपको मिलेंगे मेरे भाई। आपको ये बन जाएंगे मेरे भाई, आपको बताऊँ 24-25 तक ये भी जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर बन जाएंगे। और ये भी लाट मेरे भाई आपको खड़ी है। आपको हर लाटें आपको मुख्तलिफ मेरे भाई आपको दिखा रहा हूँ, हर राज का अपना रेट होगा और खूबसूरती मेरे भाई हर जानवर की अपनी होगी मेरे भाई। मैंने पहले कितनी बार बोला था, मैंने कहा भाई आपको बताऊँ बात छोटे बड़े की नहीं होती, बात एक नस्ल की होती है। थोड़े रखें लेकिन जानवर नस्ल बड़े रखें जिसमें आपको ज़्यादा फ़ायदा भी हो। वो थोड़े जानवरों में नस्ल में उसमें ज़्यादा फ़ायदा ही होता है मेरे भाई। ये भी जानवर आप देख लें मेरे भाई, ये भी इंशाल्लाह आपको इंतहाई मुनासिब आपको सस्ते रेट में मिलेंगे। इनका भी आपको रेट जो मैंने पहले वीडियो में बताया था, ये भी उसके लगभग उसमें 1000-2 ऊपर नीचे हो सकता है मेरे भाई। उम्मीद है मैंने आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल, आपने मुंद्रा गोट फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ
आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ फिर घंटी के निशान को प्रेस करके ऑल पे करें, ताकि ऐसी मजीद भी जो मैं आपको दिलचस्पी से आपको दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे भाई, आप हमें देखिए इजाज़त। नेक्स्ट जो में हम अपने भाइयों को दोस्तों को भी जो में मिलेंगे।